हेल्थ ज्ञान में आप लोगों का स्वागत है। मैं डॉक्टर बी आर सैनी। ये सिरप है कोलिस्टार डीएक्स। कोलिस्टार डीएक्स खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया सिरप काम आने वाला सिरप है। इसके अंदर जो दवाइयाँ हैं डेक्सामेथासोन है, हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनामाइन है। इसकी जो एमआरपी होने वाली भाइयों 103 रुपये इसकी एमआरपी है। मैनकाइंड कंपनी इसको बनाती है और शुगर फ्री है। ये कोई भी शुगर का पेशेंट इसको पी सकता है। बच्चा पिए, जवान पिए, बूढ़ा पिए, लेडीज़ महिलाएं, कोई भी प्रकार का व्यक्ति इसको खांसी में पी सकता है। खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया ये बेस्ट सिरप है। ये हर प्रकार की खांसी में काम आने वाला सिरप है ये। तो भाइयों एक बार इसको पिएगा, बताइएगा, कमेंट करेगा, सब्सक्राइब करेगा, ट्राई करने का।